है खींच के ड्रैगन। ट्रैक्टर तू लिखे हड़के वजन में वो माटी जवान लग रहा प्रधान है काम के नंबर रही है। भाइयों ड्रैगन ले गया है पहले राउंड में। भाई हम मुड़ेंगे ट्रैक्टर, ये वाला पहली साइड जाएगा, वो इधर की साइड चेंज करेंगे। अब ट्रैक्टर साइड चेंज होगी ट्रैक्टर की। देखते हैं ट्रैक्टर की रेट में आज बहुत सारा बोलता भाई ड्रैगन में आइसर के टायर डाल रखे हैं। आइसर लाल वाला आइसर आता है जो रेड वाला, उसके टायर डाल रखे हैं, तब ये इतना छोटा दिख रहा है आगे से। और इसके डाल रखे हैं आइसर में। तो भाई अब डाल रहे हैं डंडे को नीचे, टू चैन को।